पुरानी से पुरानी खांसी या गले में खराश है तो 1 चम्मच शहद के साथ मुलैठी पाउडर चाट लें तो खराश दूर करती है। आधा चम्मच मुलैठी का पाउडर पानी में उबाल कर पी लें तो एसिडिटी दूर होती है। सांस या फेफड़ों में कोई तकलीफ है तो मुलैठी का छोटा सा टुकड़ा पानी में उबाल कर पी लें तो इसको मुलैठी की चाय भी कह सकते हैं। मुलैठी इम्यूनिटी बूस्टर तो है ही, ये रसायन का काम करती है। बहुत प्रकार के फायदे हैं, आप भी इसका प्रयोग करें।